छत्तीसगड राज्यातील अत्यंत सुप्रसिद्ध अशा सिल्क साडी सलवार सूट व ड्रेस मटेरियलच्या अनोख्या प्रदर्शनाला दिनांक सात जूनपासून थाटात सुरुवात करण्यात आली असून पुणेकर नागरिकांचा पहिल्या दिवसापासूनच या प्रदर्शनाला प्रतिसाद मिळताना दिसून येत आहे टिळक स्मारक मंदिरामध्ये हे प्रदर्शन भरण्यात आले आहे दिनांक तेरा जूनपर्यंत चालणारे हे प्रदर्शन सकाळी अकरा ते रात्री नऊ वाजेपर्यंत सुरू राहणार आहे या प्रदर्शनामध्ये कोना सिल्क तसर्स सिल्क साडीसह विविध प्रकारचे सलवार व ड्रेस मटेरियल कोसा जॅकेट दुपट्टा कस्तो कॉटन कपडे बेडशीट शर्टिंग टॉवेल अशा हँडलूमच्या विविध वस्तू वस्तूसाठी ठेवण्यात आल्या आहेत ग्रामीण कुटीर उद्योगाला चालना देणे महिलांद्वारे तयार करण्यात आलेल्या वेगवेगळ्या डिझाईनच्या कपड्यांचा प्रचार प्रसार करणे तसेच हँडलूमच्या कपड्यांना प्रोत्साहन देण्याच्या उद्देशाने छत्तीसगड सरकारच्या वतीने या प्रदर्शनाचे आयोजन करण्यात आले आहे या प्रदर्शनामध्ये पाच हजारापासून ते पंचवीस हजारापर्यंतच्या अत्यंत दर्जेदार साड्या पुणेकर महिलांसाठी उपलब्ध असणार आहेत या प्रदर्शनामध्ये विकल्या जाणाऱ्या कपड्यांवर वीस टक्क्यांपर्यंत सूट मिळते या प्रदर्शनाचा लाभ जास्तीत जास्त पुणेकर नागरिकांनी घ्यावा असे आवाहन छत्तीसगड सरकारच्या हँडलूम विभागाचे उपसंचालक एम एम जोशी यांनी केले आहे एम एम जोशी जिला रायपुर में पदस्थ हूं। छत्तीसगढ़ शासन की ओर से हमारे प्रदेश के बुनकरों के द्वारा उत्पादित कोसा सिल्क साड़ी को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न राज्यों में जो प्रमुख शहर है वहाँ हम एग्जीबिशन लगाते हैं इसमें हमारे प्रदेश के बुनकरों के द्वारा निर्मित डिजाइन कोसा साड़ी ड्रेस मटेरियल सलवार सूट जैकेट बेडशीट सभी प्रकार के आइटम हैं और ये हमारे जो आए हैं, ये उत्पादन करने वाले लोग हैं बुनकर हैं कोई मीडिएटर नहीं है इसका लाभ जो है सीधे बुनकरों को मिलता है और ये अपना सात जून से तेरह जून तक आयोजित रहेगा और मैं पूरे वासियों से आ, आग्रह करूंगा निवेदन करूंगा कि हमारे एग्जीबिशन जो छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा आयोजित किया जा रहा है उसका अधिक से अधिक अवलोकन करें हमारे बुनकरों को प्रोत्साहित करें और इनके द्वारा उत्पादित जो वस्त्र है संभव परचेज करने की कोशिश करें तो आ, मैं आपको अवगत कराना चाहूंगा कि 2006-7 और 7-8 में हमने यहाँ पूरे तिलक स्मारक मंदिर में ही एग्जीबिशन का आयोजन किया गया था और बहुत ही सफल रहा था वन वीक के एग्जीबिशन में लगभग 50 लाख का सेल हमारे बुनकरों के द्वारा सेल किया गया था। और उसी उस साह को देखते हुए हमने पुनः प्रयास किए हैं कि हमने एक बार फिर से यहाँ आयोजित करें और आने वाले समय में फिर से यहाँ के लोगों की मांग को देखते हुए आयोजित करने का हमारा प्रयास रहेगा और प्रदर्शनी में जो सात दिवसीय प्रदर्शनी है उसमें 20 प्रतिशत की विशेष हमारे सभी सम्मानित ग्राहकों को मिलेगा अब ये जो आ, हमारे छत्तीसगढ़ की सबसे प्रसिद्ध जो टेक्सटाइल वस्त्र है उसमें आ, टसर सिल्क साड़ी का विशेष महत्व है और केवल हमारे छत्तीसगढ़ में नहीं पूरे देश में हमारे छत्तीसगढ़ के जो टसर सिल्क साड़ी है उसका काफी पसंद किया जाता है लोगों के द्वारा परचेस किया जाता है और हम अधिक से अधिक इसको और बढ़ावा देना चाहते हैं मेरा नाम गजानंद देवांगन है मैं ग्राम सीवी चापा छत्तीसगढ़ से आया हूँ और हमारा गांव ही फेमस है कोसा कासा कंचन कागज की नगरी के नाम से प्रसिद्ध है हमारे यहाँ कोसे का कपड़ा बनता है कांस के बर्तन बनते हैं और सोने का, का काम होता है और ये जो कोसे के प्रोसीजर है वो सारे हाथ का काम है। कोसा फल को हम लोग बस्तर से लाते हैं खरीद कर या हमारे यहाँ जंगलों में भी करते हैं रेशम विभाग वाले को तरफ से लेते हैं और उस कोसे को तो करते करके धागा निकाल का उसका फिर आना के धागा बनाते हैं पहले उसके बाद उसका थोड़ा सा मोटा धागा निकाल जाता है उसका बाने में यूज करते हैं वेब में और उसका कपड़ा बनाते हैं ये सारे चीज जो कोसा कपड़ा जो बनता है ये शुद्ध चीज है इसमें कोई केमिकल और कुछ भी यूज नहीं रहता है ये शुद्ध चीज है इसको पूजा पाठ में सबसे ज्यादा यूज करते हैं दिवाली के में हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में ज्यादातर दिवाली पूजा के लिए इसी को यूज करते हैं प्रयोग और ये अगर हमारे यहाँ आजकल तो खैर आसपास के लोग मिक्स में बना देते हैं लेकिन हमारे यहाँ ज्यादातर बनता है वो प्योर कोसा का ही बनता है और इसकी कम से कम नहीं नहीं में पच्चीस से तीस साल तो ऐसा ही इसका चलता है आप आराम से इसको तीस साल चालीस साल जितना चाहे आप रख रखाव हाँ बस बढ़िया रखिये इसमें चरा को अगर मत लगाइए साफ रखिए किती दिन जायगी चाळीस साल मिनिमम चलता अच्छी चीज राहता अच्छा मी कविता देशमुख आज मध्ये बातमी वाचली की आज प्रदर्शन आहे म्हणून म्हणून मी खास प्रदर्शनाला भेट देण्यासाठी आलेली आहे साड्या अतिशय सुंदर आहेत हातमागावर विनलेल्या असल्यामुळे देखील आपल्याला बाहेर कुठेच बघायला मिळणार नाही या साड्या अशा इथे साड्या आहेत मला छान खूप आवडल्या साड्या आणि प्रदर्शन छान आहे मी नक्की तिथली साडी खरेदी करणार आहे येस okay. मी विद्या गणेश फिटकेल मी पुण्यातच राहते मध्ये बातमी वाचली तर ऍक्च्युली दरवर्षी हे प्रदर्शन लागतंच मी दरवर्षी या प्रदर्शनाला भेट द्यायला येतेच आणि साडी खरेदी आणि ड्रेस खरेदी हे वीक पॉइंट बायकांचे वीक पॉइंट आहेत दरवर्षी एकतरी खरेदी केलीच जाते आणि इथून तर मी डेफिनेटली घेते तर का प्युअर कॉटनचे असतात सगळ्या आणि हे प्रदर्शन आवडतं आणि काहीतरी छत्तीसगडचं प्रकार आपण घेतोय त्याचा एक अभिमान वाटतो आम्हाला आणि खूप छान आहे हे प्रदर्शन हे खूपच छान आहे सगळ्या साड्या वेगवेगळ्या व्हरायटी बघायला मिळतात तसर सिल्क पण छान आहे मटेरियल्स पण छान आहेत आणि आम्ही अजून दोन तीन दिवस आहे हे प्रदर्शन लकीली आज वाचल्यामुळे लगेच पहिल्या दिवशी काय त्यांची रेंज आहे कसा प्रकार ठेवतात हे बघायसाठी आम्ही आलेलो आणि दोन तीन दिवसात नक्की आम्ही भेट घेऊन शंभर टक्के खरेदी आणि इतरांनाही सांगणार आहे थँक्यू सो मच